हेलो गाइस, कैसे आप सब। आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे। तो एक भाई का कमेंट आया था। कौन था? अबे साले, गाइस मेरे को नाम याद नहीं है। एक भाई का कमेंट आया था और उसने पूछा था जो ये साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड करते हो ये कहाँ से करते हो। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। क्या बताने वाला हूँ? हाँ, साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करता हूँ। तो चलो आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अच्छा, तो गाइस मैं आपको बताने वाला हूँ। क्या बताने वाला हूँ? मैं भूल जाता हूँ, मेरे याद नहीं रहता। हाँ, आज आपको हम साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना सिखाने वाले हैं। और तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लेना है और लॉगिन कर लेना है। इसका नाम है माई इंस्टेंस और इसको ओपन कर लेना है। तो ऐसा कुछ आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। गाइज इंटरफेस क्या होता है? गाइज पता नहीं, कुछ भी हो हमारे भले ही। तो गाइज आपको ऐसे बटन देखो ऐसे मिल जाएंगे। वाओ ओ गाइस ये तो कुछ आई तो गाइस जैसे मेरे को कौन सा डाउनलोड करना है जैसे नहीं हाँ अबे साले, ये खत्म। जैसे मेरे को ये पसंद आ गया। ओहो सॉरी जैसे मेरे को ये पसंद आ गया। ये नीचे आ चुका है राहुल गांधी ख़त्म। इस पे क्लिक कर देना है और ये लास्ट में MP3 पता नहीं गाइस क्या है, मेरे को नहीं पता। तो आपको ये 1 2 3 4 5 बटन मिलेंगे। इसमें से आपको लास्ट वाला दबा लेना है और कुछ छेड़खानी नहीं करनी है और आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो गाइस जैसे मेरे को और कौन से और गाइस इसमें बहुत है। हाँ गाइस ये जैसे मेरे को ये डाउनलोड करना है तो मैंने इसके नाम के नीचे क्लिक किया और ये डाउनलोड हो जाएगा। ये देखो ओके। तो और अच्छा हम यहाँ से ठीक है, अबे हट समझ गया। हाँ ठीक है मैं समझ गया गाइस। चल तो गाइस ये हमको यहाँ पे सर्च करना है, कोई सा भी सर्च कर देना यहाँ पे। ये नाम पे क्लिक करता हूँ, ये आ गया। ये देखो ये डाउनलोड। तो गाइज यही था, इससे ही हम डाउनलोड करता हूँ मैं। तो आपको गाइज समझ में आ गया होगा और ना समझ में आया हो तो कमेंट में बता देना। और ऐसी अपडेट्स के लिए अपने भाई को सब्सक्राइब ठोक दो गाइज। क्या रे भिख मंगिया। और आपको और ब्लॉग कुछ और भी सीखना हो तो मेरे को कमेंट में बता देना, थारा भाई तुमको बता देगा। तो बाय बाय गाइस, टाटा गुड बाय बाय। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।